हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम बात करेंगे मुलायटी के फ़ायदे के बारे में। मुलायटी एक बहुत ही चमत्कारी औषधि है। मुलायटी सर्दी, खांसी, गले की खराश, अल्सर, मुंह के छाले, पेट की गर्मी या कुछ वगैरह में बहुत ही अच्छा फ़ायदा देती है। जिन लोगों के गले में अक्सर खराश रहती है, गले में खर खर की आवाज़ आती है, उन लोगों के लिए मुलायटी बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा जिन भाइयों के मुंह में अक्सर छाले रहते हैं, पेट में गर्मी बनी रहती है, खाना सही तरह से हजम नहीं होता है, उनके लिए भी मुलायटी बहुत फ़ायदेमंद है। जिन लोगों के पेट में अल्सर या छाले हो गए हैं, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद औषधि है। बवासीर के मरीज भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन लोगों को अक्सर नज़ला रहता है, नाक से सांस नहीं आती, छाती से खर खर की आवाज़ आती है, तो नज़ले में यह बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है। 1 से 2 ग्राम आप इसके चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी और चमत्कारी औषधि है। पेट की गर्मी को बहुत जल्दी दूर कर देती है। एसिडिटी में यह बहुत फ़ायदा देती है। जिन लोगों का वज़न बहुत ही कम है और कमज़ोर रहते हैं, यह वज़न को बढ़ाने में सहायता करती है और कमजोरी को बहुत जल्दी दूर कर देती है। आप चाहे तो इसका काढ़ा बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 चम्मच मुलायटी चूर्ण को आप 1 गिलास पानी में पकाकर उसका काढ़ा बनाकर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है। कुल मिलाकर देखा जाए तो पेट से संबंधित बहुत से रोग हुए हैं, बहुत जल्दी दूर कर देती है। इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसी बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते रहें। दोस्तों, बहुत जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। जब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। धन्यवाद।